वेलकम बैक डियर स्टूडेंट्स, हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। जी बेटा, आप अपना तारफ़ करवा दें। मेरा नाम हाइका वहीद है और आज मेरा सेकंड टाइपिंग टेस्ट है। जी हाइका वहीद बेटा, एक क्वेश्चन आपसे पूछना है। आप हमें ये बता दें कि आउटपुट डिवाइसेस क्या होती हैं। आउटपुट डिवाइसेस वो होती है जिनके जरिए से हम कंप्यूटर से इंफॉर्मेशन ली जाती है। यस, जो कंप्यूटर से इंफॉर्मेशन लेती हैं या कंप्यूटर से डाटा रिसीव करती हैं। ठीक है जी, वेरी गुड बेटा, आपका क्वेश्चन ठीक है, जवाब ठीक है। आप टाइपिंग स्टार्ट करें। शाबाश। नॉर्मल पर आप लिखेंगी, टॉप रो है आपकी। यस, ये टाइप करना स्टार्ट कर दें। यस जी, स्पीड है 44 वर्ड पर मिनट। ठीक है बेटा, 44 आपकी स्पीड है। इस हिसाब से आपके नंबर 50 से कम और 40 से ऊपर है, तो आपको 20 नंबर दिए जा रहे हैं 25 में से। ठीक है, थैंक यू बेटा, शुक्रिया।